आज हम लोग बहुत ही अच्छा सा एक टॉय बनाएंगे जो कि बस दो चीज़ से बनेगा, जो कि है टेप एंड देन नॉर्मल क्ले, जो कि आपको कहीं भी मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग को टेप में इस तरीके से 4 टाइम्स रोल करना है एंड देन लास्ट में उसे हम लोग को अटैच कर देना है। नीचे से मैं कवर करती हूँ, ऊपर में मैं BTS का लोगो बना के क्ले की हेल्प से ऊपर से भी कवर कर दे रही हूँ और फिर साइड से भी मैं टेप कर दी और ये रेडी है। और इसी तरीके से मैं 4 बना ली, 3 और ये ब्लू कलर का है, फिर कलरफुल पिंक कलर का। इतना अच्छा लग रहा था इसे इस तरीके से करने में, बहुत मज़ा आ रहा था। आप भी ट्राई करना, बहुत मज़ा आएगा। सो मिलते हैं कई अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।